स्वामी जी देखिए, अमित देखिए, परेशानियों का कोई अंत नहीं है अगर बीमारियों को लेकर हम लोग अलर्ट ना रहें और उनको सही करने की दिशा में काम ना करें। अब शुगर बढ़ जाने की वजह से ब्लड क्लॉट होने लगता है स्वामी जी, और फिर चक्कर आने लगते हैं, चलना बैठना भी मुश्किल होता है, दिक्कतें शुरू हो जाती हैं और कई बार ब्रेन स्ट्रोक के मामले भी देखे गए हैं। वक्त पर इलाज ना हो तो पैरालिसिस की समस्या हो जाती है, जान भी जा सकती है। तो ये जो बीमारियों का मकड़ जाल है, इससे अपने शरीर को बचाने के लिए कौन कौन से उपाय करें जो आयुर्वेद से जुड़े हुए हों, और कौन कौन से कम से कम 5 आसन रोज कर लेने चाहिए। ज्योत्सना जी, अपने भीतर योग की ज्योति जलाओ, सब रोग हटाओ, भगाओ, मिटाओ, सब रोगों पर विजय पाओ। एक खास बात बताना चाहता हूँ, हमारे बॉडी का प्रत्येक सेल, उससे बनने वाले टिश्यू, उससे बनने वाले ऑर्गन, माने 37 ट्रिलियन सेल्स, पूरी बॉडी के 86 बिलियन सेल, न्यूरॉन्स, सेल्स, ब्रेन के सब जीतना चाहते हैं, कोई हारना नहीं चाहता। जो योग करेगा, आयुर्वेद की जड़ी बूटियों का, वनस्पतियों का प्रयोग करेगा, तो जैसे अब एक बालक है यहाँ पर, अर्जुन खड़ा हो बेटा, अर्जुन, ये उत्तरकाशी के ऊपर एक गांव से आया हुआ है। अब इसका एक भैया थेरापिस्ट है, इसका जानने वाला एक थेरापिस्ट है पड़ोस का, उसने इसको बुला लिया। पहले चल नहीं पाता था, अब चल के दिखा बेटा, अब ये चल रहा है। इसको देना भाई। क्या हालात थी पहले बेटा? पहले मैं चलते चलते गिर जाता था, अब चल के दिखा, चल पूरा। अब वो उबड़ खाबड़ खेत में चल रहा है, देखो। एक बार जोरदार ताली बजा दो। अभी भी थोड़ा एड़ी उठा के चलना पड़ रहा है। इसको हमने न्यूरोग्रिट दिया, न्यूरोग्रिट, मेमोरी ग्रिट, मेधावटी और ये इम्यूनोग्रिट, ये मेन औषधियाँ, और ओमेगा आज। और इसको तो मैंने अभी, क्योंकि ये बहुत साधारण परिवार का बच्चा है, तो इसको उसमें मैंने सहायता की औषधियों में भी। अब ये जो है, ये सारी चीज़ों से बचना है, एक एक सेल को हमें सुरक्षित रखना है। और डायबिटीज़ के लिए तो पेनक्रियाज के जो बीटा सेल्स है ना, वो मंडूकासन करने से, खाली पेट इम्यूनोग्रिट और मधु, एक हमने बना रखी है मधुनाशिनी के साथ साथ पेंकोग्रिट, उससे भी पेनक्रियाज के सेल्स डीजनरेट में रिजुविनेट हो जाते हैं। और एक है मधुग्रिट। ये 4 औषधियाँ ले ली, खीरा, करेला, टमाटर का जूस पी लिया, और मंडूकासन ठीक से कर लिया। मंडूकासन, पवन मुक्तासन, मात्र 2 ही आसन कर ले, जो अभी हम कर रहे थे थोड़ी देर पहले। जो पूरा कर सके तो पवन मुक्तासन के साथ साथ ये नौकासन, पादांगुष्ठ नासा स्पर्शासन, ये सेतुबंध और ये सर्वांग हलासन, ये सारे के सारे भी पेनक्रियाज को अच्छा करते हैं। डायबिटीज और डायबिटीज के कॉम्प्लिकेशंस, रेटिनोपैथी, न्यूरोपैथी और नेफ्रोपैथी, सबको दूर करते, ब्लड सर्कुलेशन को भी अच्छा करते। और बैठ करके मंडूकासन की तरह ही योग मुद्रासन, अर्धमत्स्येंद्रासन, वक्रासन, डायबिटीज और डायबिटीज के कॉम्प्लिकेशंस दोनों को ही ठीक कर देते हैं। आजकल क्या हो रहा है, लोग पहले शुगर के लिए दवाइयाँ खाते हैं, इंसुलिन लगाते हैं, फिर धीरे धीरे किडनी फेल हो जाती है, न्यूरोपैथी हो जाती है, रेटिनोपैथी हो जाती है। डिजीज और डिजीज के कॉम्प्लिकेशंस, ड्रग्स और ड्रग्स के एडवर्स इफेक्ट से बचना है तो योग, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी के कोई अलावा सॉल्यूशन ही नहीं है। क्योंकि एलोपैथी की दवा लेते लेते एक के बाद दूसरी बीमारी हो जाती है। इसलिए उसको मैं कहता हूँ, ये एलोपैथी कम, रोगपैथी ज़्यादा, लोगों को डरा के रखते हैं, डर पैथी है, केमिकल खिलाते हैं, इसलिए ये जहर पैथी है। और इसलिए स्वामी जी योग का और आयुर्वेद का सहारा लें और खुद को पहलवान बनाएं, और पहलवानों का जिक्र नहीं मिलता। हम योग आयुर्वेद से लोगों को सस्टेनेबल सॉल्यूशन देते हैं। बिल्कुल स्वामी जी। और मैं कह रहा था ना कि आप अगर योग और आयुर्वेद का इस्तेमाल करेंगे तो बढ़िया पहलवान भी बन जाएं, क्योंकि आप तंदुरुस्त रहेंगे। और पहलवानों का जिक्र करते ही जरा तस्वीर आपको दिखाते हैं, क्योंकि जो पहलवान है लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं जंतर मंतर पर। देख सकते हैं कि सुबह सुबह का वक्त है स्वामी जी, तमाम जो इसमें पहलवान है इस वक्त वो प्रैक्टिस करने लगे हैं, क्योंकि इनका जो प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रैक्टिस मेक द मैन परफेक्ट। तो मैं कहूँगा कि नॉट ओनली मैन, यहाँ तो वुमेन भी है हमारी, तो चाहे वो महिला हमारे यहाँ पर पहलवान हो या फिर पुरुष हो, सभी इस वक्त पहलवानी तो करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। स्वामी जी, मुझे लगता है 100 हमें वहीं जा करके करना पड़ेगा। इनके 3 बार शाम का एक कुरुक्षेत्र या जो है महाभारत जो है ना, वहीं से कर दो। इनकी भी आवाज़ को बुलंदी दे दो, बेचारे इनकी कोई सुन ही नहीं रहा, लेकिन ये अपना काम नहीं छोड़ रहे, माने अपना हक की आवाज़ भी उठा रहे और अपनी फिटनेस को भी बरकरार रखे हुए हैं। चलो इन पहलवानों का अभिनंदन कर दो भाई।
कोई इनकी सुने ना सुने, इंडिया टीवी तो सुन ही रहा है। वैसे स्वामी जी, पहलवानों से मुझे आपसे सवाल पूछना था, क्योंकि हम मेमोरी की बात कर रहे हैं। अच्छा स्वामी जी, ऐसा क्यों होता है कि जो पुरुष हैं वो हमेशा डेट्स भूल जाते हैं और जो महिलाएं होती हैं हमेशा डेट्स याद रखती हैं और पुरुषों को बहुत परेशानी झेलनी पड़ती है घर पे? स्वामी जी पर्सनल सवाल आया है। बहुत लोग त्रस्त है स्वामी जी इससे, आप उपाय जरूर बताएं इसका। तो इसमें ये है, महिलाएं, अरे डॉक्टर साहब ये तो पूछ रहे दिमाग का महिलाओं में ज्यादा होता है लगभग बराबर होता है, इसका मतलब ये तो अपनी पत्नी की डांट नहीं खाना चाहता। डॉक्टर साहब भी फंस गए इसमें। तो सभी ये मान लो भाई, महिलाओं में दिमाग ज्यादा होता है तो अपना घर अच्छा रहेगा। तो मीनाक्षी, दूसरी ज्योत्सना? बात ये है, महिलाएं ना आत्म केंद्रित होती हैं, फालतू की खुरापात में नहीं रहती। ये जो पुरुष होते हैं ना, ये 100 तरह की खुरापातों में अपने चित्त को लगा के रखते हैं। पुतिन क्या कर रहा है, जेलेंस्की क्या कर रहा है, जो बाइडेन क्या कर रहा है, किम जोंग क्या कर रहा है, सी जिनपिंग क्या कर रहा है, मोदी क्या कर रहा है, योगी क्या कर रहा है, राहुल गांधी क्या कर रहा है। तू अपना घर का ध्यान दे ले बावड़े, दिमाग इधर उधर लगाए रहता है। तो ये जो आदमी जो है ना, जो खुरापाती करता है ना, उसका दिमाग इधर उधर रहता है। जो योग करते हैं, ध्यान करते हैं, उनका दिमाग अच्छा रहता है, उनकी मेमोरी अच्छी रहती है, उनको डेट भी याद रहती है। उनको आज मुझे लाखों लोगों की शक्ल सूरत, हजारों लोगों के नाम याद है, और इसका कारण एक ही है। जैसे हमारी सुधा राणा इधर बैठी, इसके पीछे जो है प्रियंका बैठी है। अब सुधा ने अपने आप को ठीक कर लिया। प्रियंका जो हमारी बेटी की, वह जो है वो अब अपने आप को सिर्फ अपना माइग्रेन पेन भी अच्छा कर लिया, और अब इतनी फिट है, इतनी परफेक्ट है। उसके बगल में क्या नाम है बेटा तुम्हारा? रेणुका, मोनिका, दोनों, एक मोनिका है, एक प्रियंका है। तो इधर सामने देखो और ऐसे देखो। तो ये जो है आत्म केंद्रित जो रहेगा, अंतर्मुखी रहेगा, स्थित प्रज्ञ रहेगा। गीता की भाषा है मेरे भाई अमित जी। जी स्वामी जी। स्थित प्रज्ञ से का भाषा समाधि सस्य केशव सिद्धि किम प्रभासे किम आसीत व्रजेत किम प्रजात यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगतान आत्मनेव आत्मना तुष्ट स्थित प्रज्ञस्तदा उच्यते। जो आत्मराम है, आत्मरति है, आत्मकाम है, आत्माभिराम है, उसका फिर चित्त अंतर्मुखी रहता है और ठीक रहता है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।